हेलीकॉप्टर में पैराशूट क्यों नहीं रखा जाता है? यह एक बहुत ही रोचक सवाल है। देखिए, हेलीकॉप्टर का डिजाइन और कामकाज अलग है। जब हम ऊपर से गिरते हैं, तो पैराशूट हमें नीचे सुरक्षित ले जाता है। परंतु हेलीकॉप्टर में ऐसा नहीं होता। हेलीकॉप्टर की उड़ान में अचानक कोई खराबी आ जाए तो पैराशूट का कोई उपयोग नहीं होता। इसके बजाय हेलीकॉप्टर में एक विशेष तरह का सुरक्षा उपकरण होता है जिसे ऑटो रोटेशन कहते हैं। यह उपकरण हेलीकॉप्टर को सुरक्षित लैंडिंग करने में मदद करता है। तो अब आप जानते हैं कि हेलीकॉप्टर में पैराशूट क्यों नहीं रखा जाता है।